हरिओम। मैं आज बताने वाला हूँ खून के कचरा को साफ करने के लिए, जिसे कि हार्ट, धड़कन की तेज बीमारी, धड़कन की गति को मंद पड़ना, जिसके चलते अनावश्यक कहीं ब्लड को ज्यादा सप्लाई करना, धीमी अवस्था में कहीं ब्लड ही नहीं पहुंचना। होता है क्या, जैसे कि कफ, बलगम, खांसी, ये सब इत्यादि जितने भी बीमारी होता है, तो होता है क्या कि रक्त में कचरा हो जाता है। तो रक्त में जैसे ही हमारा कोलेस्ट्रोल बढ़ जाता है, तो कफ जो है चिपका, जो मोटा हो जाता है खून, जिसके चलते बार बार कफ की शिकायत आ जाती है। नस नाड़ियां, नस नाड़ियों में यानी कि कमजोरी हो जाना, झिनझिनी हो जाना, यानी कि सप्लाई खून को नहीं देना। सबसे मैं बताता हूं कि रक्त वह संस्थान में किसी भी तरह का कहीं से भी रुकावट होता है, यानी कि वह ब्लीडिंग होना, नाक से नकसीर आ जाना, जैसे बवासीर में भी देखते हैं कि कहीं ना कहीं से, यानी कि हमारे शरीर के किसी भी अंग से अगर रक्त का स्राव होता है, तो रक्त धमनियों में अनावश्यक जहां से भी रक्त गिरता है, वहां से वो पीछे से खींचने की क्रिया करता है, जो मैं दवा बताने जाता हूं। तो वो हृदय को बल देने वाला और हृदय को संबल बनाने वाला, हृदय को मजबूत बनाने वाला एक मजबूत एक औषधि, एक ऐसा पौष्टिक, जो कि हमारे प्राचीन ऋषि मनुष्यों ने इसको खोज करके हम लोगों के बीच में दिए हैं, जिसका नाम है अर्जुन। अर्जुन, इसको देहाती में भाषा में इस कहू का पेड़ भी कहते हैं। कहू का पेड़, जैसे अर्जुन, अर्जुन का छाल इतना सॉफ्ट और गदीदार और मुलायम होता है। और मैं बता देता हूं, इसके पीनों की सबसे बड़ी विधि के ऊपर सबको ये पचती नहीं है। इसलिए नहीं पचती है कि इसकी विधि लोग नहीं जानते हैं। अर्जुन के पेड़ की छाल को आप पांसारी के पास भी ले सकते हैं, और अर्जुन का छाल बिल्कुल गद्दीदार। उसमें होता है क्या कि अर्जुन में जो कि हम भोजन के माध्यम से कैल्शियम को और मैग्नीशियम को प्राप्त नहीं कर पाते हैं, जो कि कैल्शियम के चलते हमारे जितने हड्डियों की बीमारी आती है, हमारे शरीर में थकान होता है, यानी कि जगह जगह पर ज्वाइंट पेन भी हो जाता है, हार्ट की धमनियों में ब्लॉकेज आती जाती है, तो क्या होते हैं कि डॉक्टर लोग जो है खून को पतला करने के लिए मेडिसिन चलाते हैं। तो कभी कभी मेडिसिन जो है न जाने कैसे होता है, उसको तो मैं नहीं जानता हूं, लेकिन खून को पतला करने के लिए, खून जितना ही पतला रहेगा, जितना ही साफ रहेगा, उतने ही आपके शरीर के हर एक अंगों पांग में जाकर के, मस्तिष्क में जाकर के, शरीर के मस्तिष्क में इतने इतने पतले पतले स्नायु बनाए गए हुए हैं, जहां नहीं पहुंच पाता है कोलेस्ट्रॉल। हमारे छाती भारी भारी रहता है, लगता है कुछ भी खाते हैं सुई जैसा चुभन होता है, होठ में दर्द होता है, थोड़ा सा भी अगर जांच और चेकअप में आपको हृदय की धड़कन की शिकायत आ जाती है, कभी कभी अपने से लगता है कि हमारा हार्ट तेजी से चल रहा है, तो क्या होता है, वहां पर खून मोटा हो जाने के चलते हार्ट को ज्यादा जोर पड़ना, आपका हृदय को ज्यादा बल का पंप करने में, तो उसको पतला बनाने के लिए अब मैं खाने की विधि बता रहा हूं। अर्जुन की छाल पंसारी के यहां से ले आइए, या कहीं पेड़ से मिल जाए तो अति उत्तम है। मैं पेड़ को भी आपको दिखाऊंगा, अर्जुन के पत्ते अर्जुन के पेड़ के पास ले चल के चलूंगा, ये जंगलों में या कहीं सिवानों में मिलता है उपलब्ध। तो अर्जुन के पेड़ को के छाल को, और अब पीने की विधि, और अर्जुन के आप जो है देखिए, केवल 2 इंची चौड़ा, 2 इंची चौड़ा और 1 इंच लंबा, ये साइज होना चाहिए। अगर ताजा है तो, अगर नहीं है तो सीधे पंसारी के यहां से लाइए और उसको कूट काट करके और 1 चम्मच बना लीजिए, 1 चम्मच बना दीजिए। और सुबह में आप जो है उसको पानी में डाल दीजिए, या रात में भी पानी में डाल दिए, पानी पूरा वो फूल जाएगा। अब उसको हमको उबालने में, उसका काढ़ा बनाने में हमें आराम पड़ेगा। और उसको आप जो है स्टील के बर्तन में या मिट्टी के पात्र में क्या कीजिए कि उसको उबालिए, 1 गिलास पानी में उसको उबालिए, आधा गिलास पानी बच जाए। जैसे ही आधा गिलास पानी जब बच जाता है, तो उसमें फिर आप दूध डाल दीजिए,
और दूध डाल करके उसको पूरा खौलाइए, बिल्कुल उसका कलर लाल हो जाएगा, चाय के समान लाल हो जाएगा। और इसको पूरा आप जब खौला देते हैं धीमी धीमी आंच पर, तो उसमें आप स्वाद के लिए थोड़ा मिश्री डाल लीजिए, गुड़ मत डालिए, इसका गर्म है प्रकृति। तो और इसको नाश्ता के बाद कुछ खाना वाना खा करके, कुछ हल्का फुल्का नाश्ता करके, और इसको गुनगुना करके पीजिए और पूरे परिवार को पिलाइए। अगर महीना में अगर 2-4 बार भी पीते हैं तो यह अद्भुत है, आपको आपके रक्त को साफ करने के लिए, सुचारू ढंग से बनाने के लिए यह अर्जुन बिल्कुल दिव्य है, इसमें कोई बात नहीं है। हम कोई चीज भी खाते हैं, जैसे रिफाइंड खा लेते हैं, हम डलडा खा लेते हैं, हम गलत तेल खा लेते हैं, जिसके दुष्प्रभाव के चलते हमारे ब्लड में कचरा हो जाता है। उस कचरा को हम कपड़ा साफ कर लेते हैं, अब हम अपने शरीर को साफ कर लेते हैं, लेकिन क्या हम कभी सोचते हैं कि जो रक्त हमारा जीवन है, अगर ब्लड दूषित हो जाए, सोराइसिस हो जाती है, खाज खजुली हो जाती है और अलग अलग स्पॉट दिखाई देने लगते हैं, और रक्त में कमी जब आ जाती है, जब रक्त मोटा हो जाता है, तो हमारे अनेकों नस नाड़ियों में दर्द का प्रभाव होने लगता है। तो उसको सही करना क्या हमारी जिम्मेवारी नहीं है प्रिय मित्रों? अगर यह भी अगर उपलब्ध आपको होने में दिक्कत होता है, हालांकि सर्वोत्तम यही है कि ये चाय बना करके, यह थोड़ा पचने में भारी होता है, थोड़ा पचने में भारी होता है। तो इसका जब भारी होता है तो इसका तो आपके हाथ में है, पचना नहीं पचना। थोड़ा मात्रा उसका कम कर दीजिए, आधा चम्मच इस चूर्ण को लीजिए। प्रतिदिन 3 महीना तक लगातार कोई भी आदमी इसको पी सकता है, फिर इसको छोड़ करके 1 महीना पी सकते हैं। अगर नहीं सपरे तो महीना में पूरे परिवार फैमिली जो है, आप 2-4 बार अवश्य इसको सप्ताह में पीजिए। इसको पीने से आपके जॉइंट में दर्द भी समाप्त हो जाता है, और हृदय रोग की बीमारी, हृदय के लिए यह एक इतना बढ़िया पौष्टिक है कि अगर अर्जुन का मैं जितना भी प्रशंसा करूं, यह पाचन शक्ति को भी बहुत बढ़िया अच्छी तरह से दुरुस्त करता है। इसमें सबसे बहुत बढ़िया है कि खाद्य पदार्थों से, हाँ एक और खूबी इसमें, अगर इसकी काढ़ा को अगर हम पीते हैं, कहीं हड्डी अगर टूट जाती है, बिल्कुल मैं बनाया हुआ बात नहीं कर रहा हूं अपने से, बिल्कुल प्रमाणित बातें आपसे बीच में ये कर रहा हूं। अगर हड्डी कहीं भी अगर टूट गई है, तो उस हड्डी को अगर अपने ज्वाइंट स्थान पर किसी प्लास्टर करके अगर उसको अपने सीध में कोई डॉक्टर या वैद्य हकीम अगर रख दिया है, तो इतना तेजी से इस हड्डी को ये जोड़ता है, इसलिए कि इसमें 34% बिल्कुल जो है कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा पाई जाती है, जो कि खाद्य पदार्थों से हमें नहीं मिल पाता है। और कैल्शियम के कमी के चलते हमारे असमय होने वाले पीठ की रीढ़ की हड्डियों में दर्द हो जाती है, जहां और हमारे घुटने में इसकी कट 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 करके आवाज करके दर्द होने लगती है। तो उसको बैलेंस बनाने के लिए हड्डी टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, घुटने और पिंडली के बीच में जो हड्डी होता है वो टेढ़ी मोढ़ी होने लगते हैं। तो भरपूर एक कैल्शियम, ये बच्चों के लिए भी कैल्शियम जो है इसमें बड़ा भरपूर मिलता है। तो कुछ नहीं तो सप्ताह में एक बार इसको अवश्य लीजिए, यह बहुत परम औषधि, यह दुर्लभ चीज है, जिसको कि हम, दुर्लभ क्या है, मिलने में दुर्लभ नहीं है, लेकिन इसको हम अब इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसके चलते हमारे शरीर में अनेकों प्रकार की हड्डियां संबंधी बीमारी हो जाती है। प्रिय मित्रों, तो मैंने अर्जुन के बारे में जितना भी बताया वो बहुत कम ही है। अगर हम इस लापरवाही जब करते हैं, थोड़ा सा भी अगर चेकअप में आपको ईसीजी में अगर किसी भी तरह से हृदय में रुकावट आ रही है खून का, तो इसका अवश्य ही इस्तेमाल करें, इसको स्वस्थ आदमी भी इस्तेमाल करें। तो सबसे बहुत अच्छा एक कारगर मैं आपको नुस्खा बताया हूँ परम प्रिय मित्रों, इसको आप अवश्य इस्तेमाल में लाइए, और गुरु गोविंद को सुबह सुबह में आप अवश्य ध्यान कीजिए। जैसे ही परमात्मा को ध्यान करते हैं, गुरु गोविंद को ध्यान करते हैं, तो आपके मनसा स्थिति संतुलन बन जाती है। मन की स्थितियां जो अपने आप संतुलन में हो जाती है, तो बहुत सारे रोगों का निदान हो जाता है। इसको हमारे आयुर्वेदिक कंपनियों ने
अर्जुना रिस्ट के नाम से भी बनाया है। अर्जुना रिस्ट की भी आप इस्तेमाल, अर्जुना रिस्ट के शीशी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उस पर सेवन करने की विधि बकायदा बताई गई है। परम प्रिय मित्रों, आपने अपना अमूल्य समय दिया, जिसके लिए हरिओम तत्सत, बहुत बहुत धन्यवाद।